फ्रेंड्स, वेलकम टू लक्की एग्जाम यूट्यूब चैनल। आज का हमारा टॉपिक है इडियम एंड फ्रेज, जो एसएससी सीएचएसएल 2016 में पूछे गए थे। ये हमारा पार्ट 1 है। हमारे और भी पार्ट्स आएंगे, तो नोटिफिकेशंस आपको मिले इसके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। हमारी वीडियोस आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर जरूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक इडियम एंड फ्रेज, जो एसएससी सीएचएसएल 2016 में पूछे गए थे। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, वैरायटी इज द स्पाइस ऑफ लाइफ। मीन्स नए और रोमांचक अनुभव जीवन को अधिक रोचक बनाते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है, न्यू एक्सपीरियंसेस मेक लाइफ मोर इंटरेस्टिंग। नए नए अनुभव जीवन को बनाते हैं ज़्यादा रोचक, ज़्यादा इंटरेस्टिंग। सेकेंड ऑप्शन है, एक्सपेरिमेंटेशन मे बी रिस्की। नए नए प्रयोग करना, एक्सपेरिमेंट करना रिस्की हो सकता है, खतरनाक हो सकता है। थर्ड ऑप्शन है, लाइफ इज वेरी ब्यूटीफुल। जीवन बहुत ही खूबसूरत है। फोर्थ ऑप्शन है, देर इज नो लाइफ विदाउट एक्साइटमेंट। बिना एक्साइटमेंट के, बिना जोश के कोई लाइफ नहीं है। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर 1, न्यू एक्सपीरियंसेस मेक लाइफ मोर इंटरेस्टिंग। नए और रोमांचक अनुभव जीवन को अधिक रोचक बनाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, we should try to start a new business instead of doing the same thing. Variety is the spice of life. सेम थिंग को करते रहने की बजाय हमें ट्राई करना चाहिए एक नए व्यवसाय को। और आगे क्या कहा गया है? वैरायटी इज द स्पाइस ऑफ लाइफ। नए और रोमांचक अनुभव जीवन को अधिक रोचक बनाते हैं, अधिक इंटरेस्टिंग बनाते हैं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर 1, वैरायटी इज द स्पाइस ऑफ लाइफ। दैट मीन्स न्यू एक्सपीरियंसेस मेक लाइफ मोर इंटरेस्टिंग। ऑप्शन नंबर 1। नेक्स्ट है, टंग इन चेक। मीन्स झूठे या कपट भरे तरीके से कुछ बोलना या लिखना, या कुछ कॉमेडी में कहना, हास्य में कहना, पर एक्चुअली में वो गंभीर हो, सीरियस हो। मीन्स सिंसियर वे में नहीं कहना, हास्यपूर्ण तरीके से कहना, बट एक्चुअली में वो हास्य नहीं होता, वो सीरियस हो। दैट इज टंग इन चेक। फर्स्ट ऑप्शन है, इन एन इनसिंसियर वे। इनसिंसियर मीन्स झूठा, वे तरीका, झूठे तरीके से। सेकेंड ऑप्शन है, टू प्रेज होल हार्टेडली। पूरे दिल से तारीफ करना। प्रेज करना मीन्स तारीफ करना, प्रशंसा करना। थर्ड ऑप्शन है, सेंसेशनल न्यूज। एक सनसनी खबर। टू से समथिंग हर्टफुल। कुछ दुख भरा कहना, कुछ चोट भरा कहना। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन, इन एन इनसिंसियर वे। मीन्स जो तरीका सिंसियर नहीं है, सच्चा नहीं है, जिसमें झूठ भरा हो, कपट भरा हो। मीन्स हास्यपूर्ण तरीके से कुछ कहा गया, बट एक्चुअली में वो हास्य नहीं हो, वो सीरियस हो, गंभीर हो। दैट इज टंग इन चीक। फॉर एग्जाम्पल, आई रियली डोंट लाइक हर टंग इन चीक कमेंट्स। मैं उसके टंग इन चीक कमेंट्स को रियली वास्तव में पसंद नहीं करता हूँ। सेंस ये कि वो कहते कुछ और, उसका मीनिंग कुछ और होता है। हास्यपूर्ण तरीके से कुछ कहा गया, बट एक्चुअली में वो सीरियस हो। दैट इज टंग इन चीक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर 1। नेक्स्ट है, वियर योर हार्ट ऑन योर स्लीव। यदि आप अपने आस्तीन पर अपना दिल पहनते हैं, मीन्स ये कि आपकी भावनाएं आसपास के सभी लोगों के लिए स्पष्ट होती है, क्लियर होती है। वो आपकी भावनाओं को आसानी से समझ लेते हैं। अपनी भावनाओं को स्पष्ट करना मीन्स वियर योर हार्ट ऑन योर स्लीव। फर्स्ट ऑप्शन है, अ वेरी बोल्ड पर्सन। बहुत ही बोल्ड यानी मजबूत, दृढ़ इंसान। सेकेंड ऑप्शन है, अ नोबल प्योर पर्सन। एक उत्कृष्ट सच्चा इंसान। मेक वंस फीलिंग्स एपरेंट। एपरेंट मीन्स क्लियर। अपनी भावनाओं को क्लियर बनाना, स्पष्ट बनाना। फोर्थ ऑप्शन है, बीइंग ओवरटली पोलाइट एट ऑल टाइम्स। हर समय खुले तौर पर विनम्र होना। ओवरटली मीन्स खुले तौर पर, पोलाइट मीन्स विनम्र। तो इसका आंसर क्या होगा? वियर योर ओन हार्ट ऑन योर स्लीव। मेक वंस फीलिंग्स एपरेंट। अपनी भावनाओं को स्पष्ट बनाना। फॉर एग्जाम्पल, इफ यू वियर योर हार्ट ऑन योर स्लीव, पीपल मे टेक एडवांटेज ऑफ यू। यदि तुम अपनी भावनाओं को स्पष्ट बनाते हो, अपनी भावनाओं को अपेरेंट बनाते हो दूसरों के लिए, पीपल मे टेक एडवांटेज ऑफ यू। लोग तुम्हारा फायदा उठा सकते हैं। तो इस सेंस में हम यूज करते हैं इस इडियम को, वियर योर हार्ट ऑन योर स्लीव। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर 3, मेक वंस फीलिंग्स एपरेंट। अपनी भावनाओं को स्पष्ट बनाना। नेक्स्ट है, अ स्लैप ऑन द रिस्ट। एक हल्की सी फटकार या हल्का सा दंड, पनिशमेंट। दैट इज स्लैप ऑन द रिस्ट। फर्स्ट ऑप्शन है, अ मिल्ड पनिशमेंट। एक हल्की सी सजा।
सेकेंड ऑप्शन है पनिशिंग द रॉन्ग पर्सन, रॉन्ग पर्सन को पनिश करना, उसे सजा देना। थर्ड ऑप्शन है टू हिट समवन, किसी को हिट करना, वेयर इट हर्ट्स द मस्ट, जहाँ ये ज़्यादा चोट करता है, जहाँ ये ज़्यादा हर्ट करता है वहाँ उसे हिट करना। फोर्थ ऑप्शन है टू थ्रेटन समवन, किसी को धमकाना। तो इसका आंसर क्या होगा? अ स्लैप ऑन द रिस्ट मीन्स एक हल्की सी फटकार, ये एक हल्की सी सजा, अ मिल्ड पनिशमेंट, ऑप्शन नंबर 1। फॉर एग्जाम्पल, he received a slap on the wrist even after breaking so many regulations, बहुत सारे रेगुलेशंस को ब्रेक करने के बाद भी, तोड़ने के बावजूद भी उसे हल्की सी सजा मिली, हल्की सी फटकार मिली, मीन्स ही रिसीव्ड अ स्लैप ऑन द रिस्ट। तो इस सेंस में हम यूज करते हैं अ स्लैप ऑन द रिस्ट मीन्स अ मिल्ड पनिशमेंट, एक हल्की सी फटकार, एक हल्की सी सजा। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर 1। नेक्स्ट है एक्शंस स्पीक लाउडर देन वर्ड्स, मीन्स ये कि कथनी की तुलना में करनी ज़्यादा असरदार होती है, ज़्यादा इफेक्टिव होती है। आप जो बोलते हो उससे ज़्यादा इफेक्टिव होता है कि आप क्या करते हो। मीन्स एक्शंस स्पीक लाउडर देन वर्ड्स। फर्स्ट ऑप्शन है अचीवर्स, जिन्होंने कुछ अचीव किया, कुछ प्राप्त किया, दैट आर अचीवर्स आर बेटर, बेहतर होते हैं, देन दोज हु टॉक बिग, जो लंबी लंबी बातें करते हैं उनसे बेहतर होते हैं अचीवर्स। सेकेंड ऑप्शन है नो एक्शन कैन कंपनसेट फॉर सेइंग बैड वर्ड्स, सेइंग बैड वर्ड्स, बुरी बातें कहना, खराब बातें कहना, इसकी भरपाई कोई भी एक्शन इसकी भरपाई नहीं कर सकता है, इसे कंपनसेट नहीं कर सकता है। अ पेन इज माइटर देन अ स्वॉर्ड, कलम तलवार से ज़्यादा ताकतवर होती है। व्हाट इज समवन डज मीन मोर देन व्हाट दे से दे विल डू, कोई क्या करता है ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है इससे कि वो क्या कहता है कि वो करेगा। तो इसका आंसर क्या होगा? एक्शंस स्पीक लाउडर देन वर्ड्स, दैट मीन्स आप क्या बोलते हो इससे ज़्यादा इफेक्टिव है कि आप क्या करते हो, ऑप्शन नंबर 4। फॉर एग्जाम्पल, यू डू योर जॉब एंड लेट योर एक्शंस स्पीक लाउडर देन वर्ड्स, तुम अपना काम करो, देन क्या होगा कि आपकी कथनी की तुलना में आपकी करनी ज़्यादा असरदार होगी, मीन्स जो आप एक्शन करते हो वो स्पीक करेगा लाउडर देन योर वर्ड्स। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4। व्हाट समवन डज मीन मोर देन व्हाट दे से दे विल डू, कोई क्या करता है ये ज़्यादा इफेक्टिव होता है कि वो क्या बोलता है, ऑप्शन नंबर 4। नेक्स्ट है अ ब्लेसिंग इन डिस्गाइज, एक दुर्भाग्यपूर्ण घटना या स्थिति जिसके रिजल्ट में, जिसके परिणाम स्वरूप अप्रत्याशित सकारात्मक फल होते हैं, पॉजिटिव रिजल्ट आता हो। एक नज़र में वो दुर्भाग्यपूर्ण घटना हो बट उसका रिजल्ट जो है वो पॉजिटिव आता हो, सकारात्मक आता हो, तो इसे कहते हैं अ ब्लेसिंग इन डिस्गाइज। फर्स्ट ऑप्शन है अ मिसफॉर्च्यून दैट इवेंचुअली हैज़ गुड रिजल्ट, एक दुर्घटना, एक दुर्भाग्य जो वास्तव में अच्छे रिजल्ट रखता है, अच्छे रिजल्ट का होता है, गुड रिजल्ट, सकारात्मक परिणाम का होता है। सेकेंड ऑप्शन है अ पर्सन हु हैज चेंज्ड सो मच, एक व्यक्ति जो बहुत ही ज़्यादा बदल चुका है, चेंज हो चुका है कि ही इज़ नाउ अनरिकॉग्नेबल, कि अब वो पहचान के लायक नहीं है, वो इतना चेंज हो चुका है। थर्ड ऑप्शन है अ प्रेयर आस्किंग फॉर गॉड्स फेवर, एक प्रार्थना जिसमें गॉड से उसके फेवर की मांग की जा रही हो, गॉड के सपोर्ट की मांग की जा रही हो। फोर्थ ऑप्शन है अ बैड पर्सन हाइडिंग हिज फेस बिहाइंड अ मास्क, मास्क मीन्स मुखौटा, मुखौटे के पीछे अपना चेहरा छुपाता हुआ एक बुरा इंसान। इडियम है अ ब्लेसिंग इन डिस्गाइज, मीन्स एक दुर्भाग्यपूर्ण घटना जिसके परिणाम पॉजिटिव होते हैं, सकारात्मक होते हैं। अ मिसफॉर्च्यून दैट इवेंचुअली हैज गुड रिजल्ट्स, ऑप्शन नंबर 1, एक दुर्भाग्य जो वास्तव में गुड रिजल्ट लाता है, सकारात्मक परिणाम लाता है। फॉर एग्जाम्पल, losing that job turned out to be a blessing in disguise for him, उस जॉब को खोना उसके लिए साबित हुआ a blessing in disguise, मीन्स वो दुर्घटना उसके लिए एक पॉजिटिव रिजल्ट साबित हुआ, एक सकारात्मक परिणाम लेके आया, एज क्योंकि he got a chance, उसने एक मौका पाया to start, शुरू करने का, his own business, उसका अपना बिजनेस शुरू करने का उसने मौका पाया। तो losing that job क्या साबित हुआ? a blessing in disguise, मीन्स एक दुर्भाग्यपूर्ण घटना जो वास्तव में पॉजिटिव रिजल्ट लाता हो, ऑप्शन नंबर 1। नेक्स्ट है अगेंस्ट द क्लॉक, मीन्स ये कि यदि आप घड़ी के विरुद्ध कुछ करते हैं तो आप इसे जितनी जल्दी हो सके करते हैं और किसी निश्चित समय से पहले इसे पूरा करने का प्रयास करते हैं।
किसी काम के होने के लिए जो एक्सपेक्टेड टाइम है उस टाइम से पहले किसी काम को पूरा करने की कोशिश करना मीन्स अगेंस्ट द क्लॉक, समय के विरुद्ध। फर्स्ट ऑप्शन है टू डू अ जॉब फास्ट टू फिनिश इट बिफोर अ डेडलाइन। टू डू अ जॉब फास्ट, एक काम को तेजी से करना, टू फिनिश इट, इसे समाप्त करने के लिए, बिफोर अ डेडलाइन, जो डेडलाइन दिया गया उसके पहले इसे फिनिश करने के लिए जॉब को तेजी से करना। टाइम इज मनी, समय मूल्यवान है, समय धन है। थर्ड ऑप्शन है मैन इज अ विक्टिम ऑफ टाइम। मैन समय का शिकार है, विक्टिम इज शिकार, विक्टिम ऑफ टाइम समय का शिकार है। फोर्थ ऑप्शन है इट इज यूजलेस टू फाइट डेस्टिनी। डेस्टिनी मीन्स भाग्य, किस्मत, तो ये बेकार है कि किस्मत से फाइट करे, किस्मत से झगड़ा करे। तो इसका आंसर क्या होगा? अगेंस्ट द क्लॉक, समय के विरुद्ध। डेडलाइन से पहले किसी जॉब को फिनिश करने के लिए तेजी से करना, ऑप्शन नंबर 1 मीन्स टू वर्क अगेंस्ट द क्लॉक। फॉर एग्जाम्पल, इट वॉज अ रेस अगेंस्ट द क्लॉक टू गेट टू द बिल्डिंग वर्क फिनिश्ड ऑन टाइम। यह एक रेस था अगेंस्ट द क्लॉक, समय के विरुद्ध। बिल्डिंग वर्क को फिनिश करने के लिए समय पर जो रेस था वो क्या था? अगेंस्ट द क्लॉक, समय के विरुद्ध था। एक्सपेक्टेड टाइम से पहले किसी काम को फिनिश कर लेना मीन्स टू अगेंस्ट द क्लॉक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर 1 टू डू अ जॉब फास्ट टू फिनिश इट बिफोर अ डेडलाइन। नेक्स्ट है स्केपगोट मीन्स बलि का बकरा, या एक व्यक्ति जो दूसरों की गलतियों के लिए दोषी ठहराया जाता है उसे कहते हैं स्केपगोट। फर्स्ट ऑप्शन है एनिमल सेक्रीफाइस एज एन ऑफरिंग टू गॉड। गॉड को चढ़ावा, ऑफरिंग के फॉर्म में जो एनिमल का सेक्रीफाइस होता है, जो जानवर की बलि दी जाती है। सेकेंड ऑप्शन है अ मोस्ट यूजफुल एनिमल और पर्सन, बहुत ही काम का इंसान या जानवर। थर्ड ऑप्शन है अ लकी पर्सन हु इज फॉरगिवन फॉर हिज क्राइम्स। एक भाग्यशाली व्यक्ति जिसे माफ कर दिया गया है उसके क्राइम्स के लिए। अ पर्सन हु इज ब्लेम्ड फॉर द मिस्टेक्स ऑफ अदर्स। एक व्यक्ति जिसे दूसरों की गलतियों के लिए ब्लेम किया गया, दोषी ठहराया गया है, मीन्स उसे स्केपगोट बनाया गया है, बलि का बकरा बनाया गया है। फॉर एग्जाम्पल, द मैनेजर वॉज मेड अ स्केपगोट फॉर द टीम्स फेलियर। गलती किसकी थी? टीम की असफलता थी, और इसके लिए बलि का बकरा किसे बनाया गया? मैनेजर को। तो क्या हुआ? स्केपगोट। द मैनेजर वॉज मेड अ स्केपगोट, मैनेजर को बलि का बकरा बनाया गया था फॉर द टीम्स फेलियर, टीम की असफलता के लिए। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4 अ पर्सन हु इज ब्लेम्ड फॉर द मिस्टेक्स ऑफ अदर्स। एक व्यक्ति जो दूसरों की गलतियों के लिए दोषी ठहराया जाता है उसे कहते हैं बलि का बकरा या स्केपगोट। नेक्स्ट है अ डाइम अ डजन मीन्स कौड़ी के दर्जन, या बहुत ही सस्ते, बहुत ही चीप। फर्स्ट ऑप्शन है स्ट्रेंथ इज इन नंबर्स। नंबर्स में ताकत है या एकता में ही शक्ति है। सेकेंड ऑप्शन है पीपल हु से, लोग जो कहते हैं बैड थिंग्स, बुरी बातें, बुरी चीज़ें, हैव नो वैल्यू, उसका कोई महत्व नहीं होता, कोई वैल्यू नहीं होता। थर्ड ऑप्शन है वेरी कॉमन एंड ऑफ नो पर्टिकुलर वैल्यू, बहुत ही साधारण सा, बहुत ही सामान्य सा होना, एंड ऑफ नो पर्टिकुलर वैल्यू, किसी खास वैल्यू का नहीं होना। फोर्थ ऑप्शन है यू सेव मोर इफ़ यू बाय इन लार्ज नंबर्स, तुम ज़्यादा बचत करते हो यदि तुम बड़ी मात्रा में खरीदते हो। क्या होना चाहिए इसका आंसर? अ डाइम अ डजन मीन्स कौड़ी के दर्जन, बहुत ही सस्ते, बहुत ही चीप, बहुत ही कॉमन सा होना, बहुत ही सामान्य सा होना। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर 3 वेरी कॉमन एंड ऑफ नो पर्टिकुलर वैल्यू। फॉर एग्जाम्पल, आउटडेटेड ड्रेसेस हैव फ्लडेड द मार्केट। जो ड्रेस फैशन से आउट हो चुके हैं, आउटडेटेड हैं, वो मार्केट में छा चुके हैं। यू कैन गेट देम अ डाइम अ डजन, तुम उसे कौड़ी के दर्जन के भाव से पा सकते हो, बहुत ही सस्ते प्राइस में पा सकते हो। तो इस सेंस में हम यूज़ करते हैं सेडियम को अ डाइम अ डजन। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर 3 वेरी कॉमन एंड ऑफ नो पर्टिकुलर वैल्यू, बहुत ही सामान्य सा होना, बहुत ही सस्ता सा, कॉमन सा होना, एंड किसी खास वैल्यू का नहीं होना। नेक्स्ट है अ ड्रॉप इन द बकेट मीन्स नगण्य राशि, आवश्यक राशि की तुलना में बहुत ही छोटी राशि, उसे कहते हैं अ ड्रॉप इन द बकेट। फर्स्ट ऑप्शन है सो मच साइलेंस दैट इवन अ ड्रॉप कैन बी हर्ड, इतना ज़्यादा सन्नाटा कि इवन अ ड्रॉप, एक बूंद भी सुना जा सकता है। अ वेरी स्मॉल अमाउंट कंपेयर्ड विथ व्हाट इज नीडेड, जो
आवश्यक है, जो नीडेड है, जो जरूरत है, उसकी तुलना में बहुत ही छोटी सी राशि। थर्ड ऑप्शन है द फाइनल एक्ट बिफोर द टास्क इज डन, काम पूरा होने से पहले का फाइनल एक्ट। फोर्थ ऑप्शन है अ स्मॉल फेवर इज वर्थ अ लॉट टू अ पर्सन इन ट्रबल, एक व्यक्ति जो ट्रबल में है, परेशानी में है, उसके लिए एक छोटा सा सहयोग भी, एक स्मॉल फेवर भी बहुत मायने रखता है। तो इसका आंसर क्या होगा? अ ड्रॉप इन द बकेट, इस नगण्य राशि आवश्यक राशि की तुलना में बहुत ही छोटी सी राशि। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर 2, अ वेरी स्मॉल अमाउंट कंपेयर्ड विथ व्हाट इज नीडेड, जो आवश्यकता है, जो जरूरत है, उसकी तुलना में बहुत ही छोटी सी राशि, नगण्य राशि। फॉर एग्जाम्पल द अमाउंट बीइंग स्पेंट ऑन बेसिक रिसर्च, जो अमाउंट बेसिक रिसर्च पर खर्च किए जा रहे हैं, इज अ ड्रॉप इन द बकेट, वो बहुत ही नगण्य राशि है, आवश्यक राशि की तुलना में बहुत ही छोटी राशि है। तो इस सेंस में हम यूज करते हैं अ ड्रॉप इन द बकेट। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर 2, अ वेरी स्मॉल अमाउंट कंपेयर्ड विथ व्हाट इज नीडेड। तो ये था आज का हमारा इडियम एंड फ्रेज का पार्ट 1, जो एसएससी सीएचएसएल 2016 में पूछे गए थे। एसएससी सीएचएसएल 2016 के अदर टॉपिक्स पे भी हमारी कई वीडियोस अपलोड हो चुके हैं, आपने उसे नहीं देखा तो उसे भी जरूर देखें। हमारे अपकमिंग वीडियोस की जानकारी आपको मिलते रहे, इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। हमारी वीडियोस आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर जरूर करें। मिलते हैं फिर इडियम एंड फ्रेज के पार्ट 2 में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।